अगर आपकी गाड़ी झटके ले रही है, सडन पावर लॉस हो गया आपकी गाड़ी का, आपको लग रहा है जैसे गाड़ी में दम नहीं रहा और इस टाइप से अगर हो रहा है तो आपकी गाड़ी में मिसफायर प्रॉब्लम है। मिसफायर का मतलब ये है कि आपके जैसे 4 सिलेंडर इंजन है, तो उसमें 3 सिलेंडर ही काम कर रहे हैं, 1 सिलेंडर काम नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि या तो करंट नहीं मिल रहा या उसमें पेट्रोल नहीं जा रहा उस सिलेंडर में। तो करंट हमने चेक किया, इस गाड़ी का सेंट्रो गाड़ी है, तीसरे वाली लीड में करंट नहीं आ रहा, यानी कि तीसरा वाला स्पार्क प्लग स्पार्क ही नहीं कर रहा, यानी कि तीसरा सिलेंडर काम ही नहीं कर रहा। तो गाड़ी में मिसफायर करे तो स्पार्क प्लग और फ्यूल इंजेक्टर चेक करें।